ଆଜିର ପ୍ରସଙ୍ଗ ଜରାସନ୍ଧବଦ୍ଧ। ବାରମ୍ବାର ଜରାସନ୍ଧ ଧାଡ଼ିଦେଲା ଦ୍ୱାରକା ନଗର, ବାରମ୍ବାର ଧାଡ଼ିଦେଲା। ତା ଡରରେ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ମଥୁରା ଛାଡ଼ିକି ନୂଆ ନଗର ନିର୍ମାଣ କରିକି ରହିଲେ ଦ୍ୱାରକା ନଗର। କିନ୍ତୁ ଜରାସନ୍ଧ ଛାଡ଼ିଲାନି, ବାରମ୍ବାର ଆରେ ମୋ ଜୁଆଇଁକି ତୁ ମାରିଛୁ, ମୋ ଝିଅର ବିଧବା ମୁହଁ ମୁଁ ଚାହିଁପାରୁନି, ମୋ ଜୁଆଇଁକି ତୁ ମାରିଛୁ, ମୁଁ ତତେ ଛାଡ଼ିବି। ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ଚିନ୍ତା କଲେ, ଆରେ ଏଇଟା ତ ମୋ ହାତରେ ମରିବାର ବିଧି ନାହିଁ, ବିଧାତା ଯେଉଁ ଗାର କାଟିଛନ୍ତି କା ହାତରେ କିଏ ମରିବ, ଜରାସନ୍ଧର ମୃତ୍ୟୁଟା ତ ମୋ ହାତରେ ନାହିଁ। ଚିନ୍ତା କଲେ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣକୁ ମାରିବ କିଏ, ଡକେଇ ପଠେଇଲେ ଭୀମକୁ ଆଉ ଅର୍ଜୁନକୁ। ଦେଖନ୍ତୁ ଭୀମ ଅର୍ଜୁନ ଆସିଲେ, ଜରାସନ୍ଧକୁ ମାରିବେ। ଏ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ କ'ଣ କଲେ, ବ୍ରାହ୍ମଣ ବେଶ ଧରି ଭୀମକୁ ସାଙ୍ଗରେ ଧରି ଯାଇକି ପହଞ୍ଚିଲେ ଜରାସନ୍ଧର ଦ୍ୱାର ମୁହଁରେ। ଆଜ୍ଞା କଥାରେ କହନ୍ତିନି, ବେଳ ଆସିଲେ ଭଗବାନ ଗଧପାଦ ଧରିଥିଲେ ବୋଲି କେଉଁଠି, ସବୁ କଥା ଭିତରେ ଗୋଟେ ପୁରାଣର ନିଦର୍ଶନ ଥାଏ। ଆପଣମାନେ କହନ୍ତିନି, ଆରେ ହେ ଏମିତି ମୁଚୁକୁନ୍ଦିଆ ହସ କାହିଁ ମାରୁଛୁ କିରେ? ଆଜ୍ଞା ମୁଚୁକୁନ୍ଦିଆ ହସର ମାନେ କ'ଣ ଜାଣିଛନ୍ତି? ବିଗତ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଆପଣମାନେ ଯେଉଁ ଶୁଣିନଥିଲେ ମୁଚୁକୁନ୍ଦ ରାଜାଙ୍କ କଥା, ଯେଉଁ ମୁଚୁକୁନ୍ଦ ରାଜାଙ୍କ ପାଇଁ କେବଳ ମରିଥିଲା କାଳଯବନ, ଏଇ ମୁଚୁକୁନ୍ଦ ରାଜାଙ୍କ ପାଖରୁ ଆସିଛି ମୁଚୁକୁନ୍ଦିଆ ହସ। ହଁ ଗୋଟେ ଫୁଲ ଅଛି, ତା ନାଁ ମୁଚୁକୁନ୍ଦ ଫୁଲ, ଏଇ ମୁଚୁକୁନ୍ଦଙ୍କ ନାଁରୁ ଆସିଛି ମୁଚୁକୁନ୍ଦ ଫୁଲ ହେଇଛି। ହଁ ମୁଚୁକୁନ୍ଦିଆ ହସ ମାନେ ଯେତେବେଳେ କାଳଯବନ ମରିଗଲା, ମୁଚୁକୁନ୍ଦ ଟିକେ ହସି ଦେଇଥିଲି, ଏ ହସର ନାଁ ହେଉଛି ମୁଚୁକୁନ୍ଦିଆ ହସ। ଜରାସନ୍ଧ ମରିବନି କୃଷ୍ଣଙ୍କ ହାତରେ, ଏକଥା କୃଷ୍ଣ ଜାଣିଛନ୍ତି, ତେଣୁ ଭୀମକୁ ଡକେଇଲେ। ଭୀମ ଆସିଲା, ସମସ୍ତେ ବ୍ରାହ୍ମଣ ବେଶ ଧରିଲେ, ବ୍ରାହ୍ମଣ ବେଶ ଧରିକି କାହିଁକି ନା, ଆଜ୍ଞା ଜରାସନ୍ଧ ବ୍ରାହ୍ମଣମାନଙ୍କୁ ସେଇଦିନଠୁ ମାନିବା ଆରମ୍ଭ କଲା। କେଉଁଦିନଠୁ କହିଲେ, ଯେବେ 17 ଥର କୃଷ୍ଣଙ୍କ ସହିତ ଯୁଦ୍ଧ କରିଥିଲା, ହାରିଲା, କିନ୍ତୁ 18 ନମ୍ବର ବାର ଯେଉଁଟା ବ୍ରାହ୍ମଣମାନଙ୍କୁ ପୂଜା କରିକି ତାଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦ ନେଇକି ଗଲା, ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ହାରିଗଲେ, ଏଇ ଦିନଠୁ ଜରାସନ୍ଧ ବ୍ରାହ୍ମଣମାନଙ୍କୁ ମାନିବା ଆରମ୍ଭ କଲା। ଆଗରୁ ବ୍ରାହ୍ମଣମାନଙ୍କୁ ମାନୁନଥିଲା। ନମୋ ବ୍ରାହ୍ମଣ୍ୟ ଦେ ବାୟ ଗୋ ବ୍ରାହ୍ମଣ ହିତକାରୀ, ନମୋ ବ୍ରାହ୍ମଣ୍ୟ ଦେ ବାୟ ଗୋ ବ୍ରାହ୍ମଣ ହିତକାରୀ, ବ୍ରହ୍ମାଙ୍କ ମୁଖରୁ ଜାତ ଭୂସୁର କହେ ଜଗତ, ବ୍ରହ୍ମାଙ୍କ ମୁଖରୁ ଜାତ ଭୂସୁର କହେ ଜଗତ, ତୁମ୍ଭେ ପରାସମସ୍ତଙ୍କ ପାପ ତାପହାରକାରୀ, ନମ ବ୍ରହ୍ମଣ ଦେ ବାୟ ଗୋ ବ୍ରାହ୍ମଣ ହିତକାରୀ। ଶ୍ରୀବଚ୍ଛ ବ୍ରାହ୍ମଣ ଥିଲେ ପ୍ରଭୁ ବକ୍ଷେ ପ୍ରହାରିଲେ, ଶ୍ରୀବଚ୍ଛ ବ୍ରାହ୍ମଣ ଥିଲେ ପ୍ରଭୁ ବକ୍ଷେ ପ୍ରହାରିଲେ, ତାଙ୍କ ପାଦ ଧରି ଥିଲେ ନିଜେ ଗୋଲକ ବିହାରୀ, ନମ ବ୍ରହ୍ମଣ ଦେ ବାୟ ଗୋ ବ୍ରାହ୍ମଣ ହିତକାରୀ, ନମ ବ୍ରହ୍ମଣ ଦେ ବାୟ ଗୋ ବ୍ରାହ୍ମଣ ହିତକାରୀ। ବ୍ରାହ୍ମଣ ଦେବତା ଆଜ୍ଞା, ଶ୍ରୀବତ୍ସ ବ୍ରାହ୍ମଣ ଥିଲେ ପ୍ରଭୁ ବକ୍ଷିଏ ପ୍ରହାରିଲେ, ଭଗବାନଙ୍କ ବକ୍ଷକୁ ପାଦରେ ଆଘାତ କରିଥିଲେ ଶ୍ରୀବତ୍ସ ବ୍ରାହ୍ମଣ, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ପାଦ ଧରିଥିଲେ ନିଜେ ଗୋଲକ ବିହାରୀ। ତେଣୁ ଜରାସନ୍ଧ ମନେ ମନେ ଭାବେ, ବ୍ରାହ୍ମଣମାନଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦଠୁ ବଡ଼ ବଳ ଦୁନିଆରେ କିଛି ନାହିଁ, ବ୍ରାହ୍ମଣଙ୍କୁ ଯଦି ଗଣ୍ଡିଏ ଖାଇବାକୁ ଭୋଜନ ଦିଅନ୍ତି ଆଜ୍ଞା, ଭଗବାନ ଖୁସି ହେଇଯାଆନ୍ତି। ଓଡ଼ିଆ ଭାଗବତ ସେଇଥିପାଇଁ କହେ,
ब्राह्मण मुखे मो आहार विपद खंड हितहार गोविंद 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 पदुगाड़ुचि मकरंद। जरासंध सेइ दिन ठु माने ब्राह्मण मानंकु भगवान कृष्ण एक कथा जानिचंती तेणु मन मन चिंता कले आम जदि ब्राह्मण बेश नहीं जा जरासंध को मारिपर चिंता करी भगवान कृष्ण भीम अर्जुन को सांगेरे धरी जा ब्राह्मण बेश पहुँची गले जदि पहुँची गले हेला कौन द्वार मुखरे झे गर्धव थिला जरासंधर आज्ञा रे खटिला जय गोविंद श्री राधा गोविंद जय श्री राधा गोविंद गोविंद। जरासंध द्वार मुहरे गोटे गर्धव गोटे गधटे थाए आज्ञा ए जो गध आरो काम कौन जदि शत्रु क्या देखिब ये गध गोटे विराट राब दब ए राब शुणिले जरासंध भाव मोर शत्रु किए आईला जो गध पाखे पहुँचले कृष्ण अनैले कहले अरे भीम ना ये गध बोबाड़ी छाड़ब गध बोबाड़ी छाड़े जरासंध जाणीजु आम आसिले अड़ुआ हो जरासंध जदि अस्त्र शस्त्र धरिकी आसे आम पारिटा तो कष्ट तेणु बिना अस्त्र केमी जरासंध सहित युद्ध करवा भीम कहले कौन करवा गध पाटिक आग बंद करवा भगवान गले गध पाटी करनी तो पाद धरचु रे गध पाटी कर तो पाटी करनी गध गध कहला मो कर्तव्य मुझे भूलि मुटी करी तुम्हें जदि आउ कौन कायदा जाच तो मो पाटी बंद कर आज्ञा मन पड़ी गोटे कथा निजर प्रकृति निजे केबे परिवर्तन करवा उचित नुह निजर धर्म केबे परिवर्तन करवा उचित नुह। भगवान कृष्ण चोरी करती गोपी मान घरे जदि चोरी करती जड़े गोपी थे कौन कला ना जो शिकारे दही हाँ रखदेला गोटे घंटी हेतिर ओहलदेला माने कृष्ण आसिक हाँ हाथ मारे तो घंटी बाजिब ए कृष्ण हाथ मारे तो घंटी बाजिब। भगवान कृष्ण चिंता कले कले कौन कले घंटीटा बाजबन मु दही दूध सरल बणी खाईदेवी कौन कले घंटी की कहले ए घंटी तू बाजबुन कला ना बाजबुन घंटी तू बाजबुन घंटी कला ना बाजबुन कले ठीक अच्छे कृष्ण चढ़ले घंटी की बंद कर देखे बाजबुन तू कला ना बाजबुन कृष्ण ठिया हेले हाँ दही दूध सरल बणी आन घंटी बाजलानी आणिकी सांग पिला दे सब खावाक घंटी बाजलानी माकड़ मैंने झरका पाखे खे खे हो माकड़ मान कि सरल बणी देकड़ मैंने खाइले घंटी बाजलानी कृष्ण निजे सरल बणी आणिक समस्त दे घंटी बाजलानी निजे टिके सर आणिकतने कृष्ण निजे खाईदे घंटी ढंग ढंगी बाजला गोपाणी दौड़ी आसला कृष्ण को धरला दिने कृष्ण घंटी की पचारे कहला अरे घंटी कहला आज्ञा कहला मु मना करी मो कथा तू मानलुन घंटी कहला मु मानी मुझे तू बाजबुन कहला मु बाजी कृष्ण कहले कि मुरा कही तू बाजबुन घंटी कहला मु तो बाजी कहला कौन बाजनु घंटी कहला कहला हे प्रभु तुम्हें जोबले सरल बणी माकड़ को दे मुझी कहला ना तुम्हें जोबले तुम सांग पा खावाक दे मुझी कृष्ण कहले ना तुम्हें जो आउ का कौन कल चढ़ल मुझे बाजी कहले ना तुम्हें जो हाँ कि धोल मुझ बाजी ना कितु मुत बाजिली केत जोबले तुम्हें खाइल ना कहीं बाजिलु घंटी कहला बाजिबा मोहर धर्म मुहि तो बाजी धर्म विरुद्ध कि बाकी परी होई गोविंद गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु हे परमानंद। प्रभु तुम्हें जेबे खाओ भोग परा लागे भोग लागिले तो पाखे घंटी परा बाजे गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु हे परमानंद। हरि हरि गोविंद गोविंद
जय श्री राधा गोविंद नंबर नंदन प्रभु हे परमानंद। आउ का बेले बाजी थी कृष्ण कहले ना किंतु तमें खाइला बेले मुझे बाजिली। कृष्ण कहले हाँ कटिगला कहीं कृष्ण कहले कहीं ना तुम्हें जोबले प्रसाद खाओ सीटा प्रसाद हो जाए आ तुम्हें खाइला बेले भोग लगे लगे ना हाँ आ भोग लगे ब्राह्मण गोसाई मैंने जो भोग लगा घंटी बाड़ा ना हाँ मो धर्म परा जो भोग लगे मुझे बाजिबी आ तुम जो खाइल जो भोग हलानी कि ना हाँ आ भोग है तो मुझे बाजिले असुविधा कौन है ये गध गौची कहला मो धर्म शत्रु आसवे तो मुझे राब देवी मु बबाड़ी छाड़ी। कृष्ण कहले ते कौन करवा कह ना तुम्हें मो पाद धर जहाँ कर मुझे राबी मैंने राबी कारण मो धर्म मुझे छाड़बी गध बबाड़ी मुझे छाड़बी। भगवान कृष्ण कहले रह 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 अच्छा गध तू राबीटा निश्चित ना हाँ ठीक अच्छे तू राबे कितु तो राबटा जमी नशुबे कौन कले भगवान माया धर माया परा देवे अगोचर काहू बा बुझीब यही से गधर्व छर बोले गोविंद गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु परमानंद। कृष्ण कहले ठीक अच्छे तू राब कले कौन भगवान कृष्ण आज्ञा पंचजन्य शंख गोटी पाटी रे पुराई बोले आरे गर्धव तू राब कर तू ही गोविंद गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु हे परमानंद। आरे राब करुनु पाटी रे शंखटा को पुरई देले गर्धव जेते बेले राब कला शंख धुनि ही बाहरला आ गर्धव राब ना जरासंध जानी पारानी किए शत्रु भगवान कृष्ण गोटे दूत हाथ में खबर पठेले जरासंध को खबर दियो ब्राह्मण माने आसी कौन कथा हेबे। जरासंध जेते बेले खबर पाइला ब्राह्मण माने आसी पूजा अधारू छाड़ी दौड़िकी पलि आसला कहला अरे ब्राह्मण माने आसी दौड़िकी पलि आइला आसी देखला ब्राह्मण मूर्ति ठिया होती जरासंध अनेला कहला ये ब्राह्मण मैंने मो राज दरबार को अच्छा कृष्ण को अनेक जरासंध मन मन भाविला कहला आपको कौटी देखला भाया मन हो 18 थर गोड़ी जरासंध जो कृष्ण को जमीती है रूपटा टी नाचव ना आखिरे कहला कौटी देखला भाया मन हो जरासंध पचारा कहला हे ब्राह्मण कृष्ण कहले हाँ केउठारे देखी मु मने पड़ू नाही तुम्भ घर केउठारे कुह आहे भाई गोविंद गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु हे परमानंद। मो राज्यरे देखि नाही आगरु तुमको केउठारु आसिलो जे जीव केउठाकु गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु हे परमानंद। नारायण गोविंद गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु हे परमानंद। आगरु तुम राज्य रे तुमको मु देखिनी आज देखुची तुम आईल कौटिकी जीव कुआडे कुह। कृष्ण कहले कले नाई आम तुम पाखक आसीचु जरासंध कहले ठीक अच्छे आज्ञा ठीक अच्छे जदि आपण मैंने मो पाक आँ सेवा करी कहतु कौन करी कहतु कौन दे पारि कहतु जहा कह आपण मैंने सब करी आज्ञा। जरासंध कह कहीं ठिकले जीव शिख आगर ब्राह्मण मानक मानु ना जयलाभ कलापर मानवा आरंभ है कहीं आज्ञा विश्वगुरु बाइय बाबा बाइय गीता बहिरे पद कही ना कौन कहले ठीक तो जीव शिख नाना ठिकना कथा न ठिक संसार व्यथा गोविंद गोविंद
शिखिले जीव शिखिब ना न टिकिबा पर्यंत आम कौट शिखिले ता तल पद टिकिले तो जीव शिखई बोली लोके कहती द्वार बंध मुंडे बाजिले पुणी नई चलती जय राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु तुम्हें परमानंद ठिकिले तो जीव शिखई बोली लोके कहती द्वार बंध मुंडे बाजिले पुणी नई चलती जनक घर को आपण जिबे ता दुआर बंधटी टिके नुआणिया हेथव आपण पसिगला आळुको आपण को मुंडोटा ढोकिनी बाजिबो मुंडो फळी जिवो ओहो हो कष्ट हला रे ता पर दिन जते बेले सेई जागा रे आगो अनैबे उपर को बंधुटा को जागा रे अछि ता पर मुंडु को नई की धीर की जिबे ठिकिले जिबो सिखिबो जरासंध ठिया हिचे भगवान को सामना रे प्रभु ब्राह्मण रूप से ठियाई भीम ठियाई ब्राह्मण रूप से आज्ञा जरासंध कहि कौन दरकार कह कृष्ण कहले मोर गोटे जिनस दरकार मु ब्राह्मण तुम्हें दब जरासंध कहले आप जहा मागे देवी कहतु कौन मागिले कृष्ण कहले हे जरासंध मु तुमको ये मगुची ना कौन युद्ध दियो आंभंकु जे यतिकि मागुणी कुंभ पासे हेबु आंभे परा सदारुणी बोल गोविंद गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु हे परमानंद शोणे जरासंध पराश्चर्य होइला शुणि जरासंध पराश्चर्य होइला ब्राह्मण कि युद्ध करिबे बोलिण भाबिला बोल गोविंद गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु हे परमानंद अरे हे जरासंध आश्चर्य हेकि कहुची कौन कौन मागिल युद्ध करिब मो संगे रे ना हो जरासंध कहला अरे ब्राह्मण माने तो युद्ध किमिति करिब तमे ब्राह्मण माने तो युद्ध करंतिनि अच्छा तमे ब्राह्मण नुह बोध म जदि कहिथा त मु आगरु अस्त्र शस्त्र धरिके आस्तांति कृष्ण कहले नाई म अरे जे तो वीर सीए वीर अस्त्र धरथले वीर अस्त्र न धरथले कोन वीर नुह सेमति युद्ध कर मल्ल युद्ध कर कृष्ण जानिचंति अस्त्र आणिले जरासंध असुविधा हिजबो कारण अस्त्र युद्ध रे भीम केबे पारिबनि मल्ल युद्ध रे भीम पारिबो जरासंध सेमति पूजक बेसरे आसीचि पूजा स्थान रु उठिके आसीचि कृष्ण कहले जेमति आछ सेमति युद्ध करिबो आ कोन जरासंध कहला सत गुह तमे किए कृष्ण कहले देख तमे सत्य करिछ आमको युद्ध दान करिबो जरासंध कहला किए करिबो मो संगे युद्ध कृष्ण भीम को आगु बेल देले तू किए मो ब्राह्मण कहला ना ब्राह्मण केबे युद्ध करंतिनि तमे ब्राह्मण बेश धरिकि आसीछ किंतु तमे ब्राह्मण नुह कुह तमे किए भीम कहले मु होउछि द्वितीय पांडव भीम अच्छा तुमको मु देखी कौटी कृष्ण को अनैले कृष्ण कहले कहले मु किए जानिछ तमे जानिछ म मते जानि पाइलनी ना कौन अठर बार तो मोते युद्ध रे देखीछ एबे कि परि पारुछ कहुछ कहुछ गोविंद गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु हे परमानंद मोर मूर्ति केबे हेले भूलिब त नाही चहिथिले मोर मुह तही नाचु थाई गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु हे परमानंद हरि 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 गोविंद गोविंद जय श्री राधा गोविंद नंदर नंदन प्रभु हे परमानंद
ମୋ ମୁହଁ କେବେ ଲୁଚିବନି, ସବୁବେଳେ ନାଚୁଥିବ, ମୁଁ ହଉଛି ସେଇ ନନ୍ଦନନ୍ଦନ କୃଷ୍ଣ। ଜରାସନ୍ଧ କହିଲେ, ଆରେ ହେ, ଆଉ ହେ କହିଲେ କ'ଣ ହବ, ସତ୍ୟ ତ କରିଛ, ଭୀମ ଆଗରେ ଠିଆ ହେଲା, ଆସ ଯୁଦ୍ଧ କର। ଲାଗିଗଲା ଘମାଘୋଟ ଲଢ଼େଇ, ଏତେ ଜୋରେ ଲଢ଼େଇ ହେଲା, ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ଠାରି ଦେଲେ। ଯେତେବେଳେ ଜରାସନ୍ଧ ତଳେ ପଡ଼ିଛି, ଭୀମ ମାଡ଼ି ବସିଛି, କୃଷ୍ଣ ଠାରି ଦେଲେ ଆଜ୍ଞା, ଗୋଟେ କୁଟା ଖଣ୍ଡେ, କୁଟା ତୃଣ ତୃଣ ଖଣ୍ଡେ ଧରିକି ଏମିତି ଚିରିଦେଲେ। କେହି କେହି କହନ୍ତି ଗୋଟେ ଗଛର ପତ୍ର ଧରିକି ଚିରିଦେଲେ, କେହି କେହି କହନ୍ତି ନିଜର ପଣତ ଏ ପୀତାମ୍ବର କାନିଟାକୁ ଧରିକି ସେଇଟାକୁ ଏମିତି ଚିରିଦେଲେ। ଯା ହଉ ନା, କାହିଁକି ଦେଖେଇଦେଲେ ଭୀମଙ୍କୁ ଯେ ଏମିତି ଇଏ ଦି ଖଣ୍ଡ ଥିଲା, ଦି ଖଣ୍ଡ ନହେଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମରିବନି। ଭୀମ କଲା କ'ଣ, ଗୋଟେ ଗୋଡ଼ୁକୁ ଧଇଲା, ଦି ଫାଳ କରିକି ଚିରିଦେଲା, ଓଲଟା ଓଲଟା ପଟକୁ ଫୋପାଡ଼ି ଦେଲା, ମରିଗଲା ଜରାସନ୍ଧ। କାଳ ଜବନ ମରିଥିଲା, ଜରାସନ୍ଧ ମଲା। ଏସବୁ ସରିବା ପରେ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ହବ କ'ଣ ଆଜ୍ଞା, ପାଠଶାଠ ପଢ଼ିଲା ପରେ ରୋଜଗାର ପୁଅ କଲା ପରେ କ'ଣ କରାଯାଏ, ବାହାଘର କରିବା। ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ବିବାହ ସମୟ, କରିବା ବିବାହ। ବାପା ମା ମାନେ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ବାହାଘର ଆଜି ଆଉ ସମୟ ସାଥ ଦେଉନି। ଆଗାମୀ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଆମେ ସବୁ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ବିବାହ କେମିତି ହବ, କାହା କାହା ସାଙ୍ଗରେ ହବ, ସେଇଠୁ ଆଲୋଚନା ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଜୟ ଗୋବିନ୍ଦ ଗୋକୁଳ ସୁନ୍ଦର, ଜୟ ରାମ ଅନୁଜ ଦାମୋଦର, ଜୟ ଅନୁଜ ଦାମୋଦର, ଜୟ ରାମ ଅନୁଜ ଦାମୋଦର, ଜୟ କଂସରି ଜଗତ ତାରଣ, ଜୟ ମାଧବ ନନ୍ଦର ନନ୍ଦନ, ଜୟ ରମା ଜୟ ରମା ରମଣ ଦୟିତାରୀ, ଜୟ ଅନନ୍ତ ଅଖିଳ ବିହାରୀ, ଜୟ ଅଖିଳ ବିହାରୀ, ଜୟ ଅନନ୍ତ ଅଖିଳ ବିହାରୀ, ହରି ନାରାୟଣ ଅଖିଳ ବିହାରୀ, ଜୟ ଅନନ୍ତ ଅଖିଳ ବିହାରୀ। गुरु गोविंदाय नमः।